मेरे पास 2.1 का देसी बूट है और ये 200 वाट का है और इसको मैं 12 वोल्ट की बैटरी से चलाएंगे। और मेरे पास ये 2 स्पीकर है 25 प्लस 25 वाट का है और एक सबवूफर है जो 65 वाट का है। ठीक है, ये हम अभी टेस्ट करेंगे। वायरिंग करके रखा है, ये देखिए। ये दोनों पावर सप्लाई के लिए ये और एक सबवूफर के लिए ये और लेफ्ट राइट के लिए ये दोनों। बेस कंट्रोलर है ये दोस्तों मेन वॉल्यूम है और ये सैटेलाइट स्पीकर के लिए ये। चलिए टेस्ट करते हैं। इसको पावर देने के लिए मैं इस स्विच को ऑन करना पड़ेगा। इसको ऑन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों ऑन हो गया। प्ले करता हूँ, आप लोग देखिए। बेस ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों कनेक्ट हो गया। अभी एक सॉन्ग प्ले करते हैं। आप फ्लिपकार्ट से भी बाई कर सकते हैं, अमेज़ॉन से भी बाई कर सकते हैं। ये मेरे को 1500 रुपया में मिला ये। भाई ये इतना बेच देता है भाई, क्या बोलूँ भाई।